आज हमारा टॉपिक है ड्राई कफ, मतलब सूखी खांसी। जैसे कि बिना बलगम के लगातार खांसी आना, गले में खुजली या खराश होना, खांसते खांसते सीने में दर्द होना और रात को सोते समय खांसी का बढ़ जाना। कौन कौन सी मेडिसिन देनी चाहिए? नंबर 1, सिरप डेक्सामेथासोन विद अम्ब्रोक्सोल, जो कि दिन में 3 बार दिया जाता है। और साथ ही एलर्जी कफ के लिए टैबलेट मंटोला कास्ट, जो कि ये रात को देनी चाहिए।